हेलो गाइस, वेलकम टू हिल्स एंड हैं फ्रेंड्स। यार कैसा लगेगा अगर आप एक खूबसूरत लड़की के ऊपर जाके छींक मारें, जिसे इंग्लिश में कहते हैं स्नीजिंग। अब मुझे हिंदी का नहीं पता, सॉरी। अगर आपको पता तो वो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। स्नीज करें एक क्यूट गर्ल के ऊपर तो उसे क्या फील होगा। आज हम प्रैंक देखेंगे जिसमें लड़के जाके गर्ल्स के ऊपर स्नीज करते हैं, छींकते हैं। तो आइए देखते हैं। अरे ये पीछे था, थोड़ा आगे आगे होना चाहिए था इसे। ऐसा लगता है उनके ऊपर इसकी नोज ही गिर गई हो। लगता है कुछ ये ऐसा ही हुआ है ना। नहीं पानी गिराते हैं भाई। अच्छा, बैग में से पानी निकालते हैं और साथ में छींक करते हैं। इसे तो बहुत ही ज्यादा बुरा लगा है। बिल्कुल इसका दिल कर रहा है थप्पड़ लगा दो। बिल्कुल बहुत बुरा लगा इसे। और मुझे लगता है ये कोई यूनिवर्सिटी के अंदर का माहौल लग रहा है। आपको ऐसा फील हो रहा है ना? थिंक बिल्कुल, या कोई पार्क है या फिर कोई। हाँ, इस तरह का ही है कोई। ओ भाई, मैं कहता हूँ पाकिस्तानी गर्ल होती तो इधर ही गिरा देना था उनको। इधर ही थप्पड़ लगाने थे, मुझे लगता है। फील कर जाना था उन्होंने। अच्छा, इंडियन कल्चर भी आप साथ साथ चेक करो ना। देखो, हर लड़की के पास अपना एक अच्छा सा मोबाइल है। बिल्कुल। और बिल्कुल कितना फ्री कल्चर आप फील कर रहे हो। हाँ जी बिल्कुल। इंडियन वीडियोस का यार दोस्तों हमें ये भी देखने का फायदा हुआ है कि इंडियन का कल्चर, इंडियन का लाइफस्टाइल, ये भी काफी कुछ हम देख रहे हैं। बिल्कुल जी। लड़की डर गई है ये। अभी ये लड़के मुझे लगता है घेर लेंगे। है भी काफी तगड़ा। हाँ जी। कैसा इंसान है यार ये, इसे पता ही नहीं है। इसने गालियां दी। पागल। अच्छा, ये लैंग्वेज और है, हिंदी नहीं बोल रहे ये। आई थिंक लग ऐसे ही रहा हाँ, ऐसे ही लग रहा है, हिंदी नहीं थी ये लैंग्वेज। है। मुझे लगता है छींक जैसे इस लड़की को आई हो। बहुत बुरा लगा है यार उसे। उसको हाथ साफ करने का इरादा था इसका। यार इसके ऊपर नहीं छींकना चाहिए था, बिल्कुल फूल जैसी बन के जा रही थी बेचारी। तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया भाई। इनका दिल यही कर रहा होगा। सॉरी, हमने एक रिएक्शन वीडियो शूट कर रहे थे, वहाँ पे प्रैंक कर रहे थे, वो पानी था। अभी उसकी जो गर्लफ्रेंड साथ में फ्रेंड है ना, वो उसके ऊपर, लड़की के ऊपर हंस रही है कि तुम्हें कैसा पागल बनाया। उनको जब दुखाता है ना, मेरे पास ये फुहारा है और मैं ये ऐसी और साथ में आगे कैमरे की तरफ भी इशारा कर रहा है। यार मैं ये सोच रहा हूँ कि इंडियन लड़कियां इतना बर्दाश्त कैसे कर लेती शेयर करो हैं। अपने दोस्तों के साथ और कमेंट करके बताओ कौन सा पार्ट आपको बेस्ट लगा। और सब्सक्राइब करो हमारा चैनल द क्रेजी इन्फिनिटी को और बेल आइकन कॉल पे क्लिक कर दो। और हम लोगों को फॉलो भी कर सकते हो, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जाकर फटाफट फॉलो करो। अपन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों, हम लोग ज्यादा प्रैंक देखते नहीं है, लेकिन ये कुछ ऐसे प्रैंक्स हम देखते हैं जो बिल्कुल ही क्रेजी डिफरेंट टाइप्स के हों। जिस तरह हमने एक प्रैंक देखा था जो किसमें था वो, इसके अंदर जा रहे थे यार, लिफ्ट के अंदर था। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, और एक देखा था हमने वो उसके अंदर गोलियां चल रही थी AK-47। अब ये भी थोड़ा काफी डिफरेंट है। वैसे तो प्रैंक यूट्यूब पे आप देखने चले जाएं तो बहुत ही ज्यादा होते हैं, लेकिन इस तरह जो यूनिक आइडिया हो ना, वो देखने का मजा आता है क्योंकि न्यू चीज होती है ना। तो ये भी बिल्कुल ऐसा ही है, एक आइडिया, ताकि लड़कियां, आपको पता तो है यार, उनको हाथ लगा दो तो वो कहती हैं कि हमें गंदा कर दिया, और उनके ऊपर स्नीज करना और साथ में पानी फेंकना, बिल्कुल ऐसे फील हो जैसे उनके ऊपर नोजी गिरी हो। तो कैसा फील आएगा यार, बिल्कुल। और
इन्होंने इस तरह इसको बनाया प्रैंक को, बिल्कुल रियल लग रहा था ना, बिल्कुल। इतना प्लान नहीं लग रहा था। मे भी इन्होंने प्लान किया हो, लेकिन देखने में बिल्कुल भी नहीं लग रहा था बिल्कुल, प्रैंक, ऐसा ही। रियलिटी में जिस तरह इन्होंने रिकॉर्ड किया हाँ हो। जी, बिल्कुल। तो यार अगर आप ये चैनल मजीद देखना चाहते हैं इनकी वीडियोस, तो चैनल का नाम है द क्रेजी इन्फिनिटी, लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपने द क्रेजी इन्फिनिटी पे जाना है और इनको सपोर्ट करना है। और अगर वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक ठोको और सब्सक्राइब करो। तो मिलते हैं इस तरह की नई वीडियो में। गुड बाय।